तो भाई देखते हैं झूलने का मैटर भी यहाँ पे एंजॉय भी कर सकते हो, वो भी 50 रुपए में। आओ झूला झूलो भाई। ये देख सकते हो झूले, कितना बेहतरीन झूला है यार। ये देख रहे हो दोनों टांगे हिल गई मेरी तो। अभी से कब तक आने लगी, अभी तो कुछ करा ही नहीं है, हाथ तो चलाया नहीं है मैंने बिल्कुल भी। और बहुत है यार, टांग निकल ही जाएंगी बिल्कुल। ऐसे सामान तो मैंने जिम में भी नहीं देखे हैं। चाहिए व्हाट इज दिस कि भैंस के टमाटर मारूं। कौन सा पार्क में ले आया भाई ये। पार्क तो बेहतरीन है, इसकी भैंस की टंग इधर झूले इधर झूले इधर झूले, और मैं भी झूल गया इधर ही। आसिफ भाई आगे आप बताइए, आसिफ भाई की तरफ ले लो। भाई ये झूठ है, ये पार्क बेकार है। नहीं ये झूठ है, सत्यता यही है, ये पार्क बेहतरीन। आसिफ भाई को बताइए आप। आसिफ भाई भी मजे लेते हुए। आसिफ भाई कुछ बताओ।